नमस्ते फ्रेंड्स। तो चलिए आज आपको गांव में लेकर चलते हैं। तो गांव तक पहुंचने के लिए ना एक नदी है बीच में हमारे यहाँ पर, तो वहाँ से हमें जाना होता है। तो कई जगह जो है पत्थर लगाए गए हैं, लेकिन एक छोटा सा ये एक नाला सा बना है। इसके ऊपर देखो आप, लकड़ी का एक पुल बनाया गया है जिसे खुद बनाया है। तो इस तरह से हम यहाँ से चलते हुए अपने गांव में पहुंचेंगे। तो मैं गांव का लाइफस्टाइल तो नहीं शेयर कर रही हूँ, बस गांव का जो वातावरण होता है ना, बाहर पक्षियों की आवाज़ें, खेत और ये सब मैं आपके साथ शेयर करूँगी। आप सुनना यहाँ पर कितने पक्षी बोलते हैं और कितनी तरह की आवाज़ें उनकी होती हैं। ये लहसुन का खेत है और यहाँ पर ना लगातार सिंचाई होती रहती है इसकी। ये केले का पेड़ है और इसमें केले भी लगे हैं। और ये जो है ना, ये शहतूत है। शहतूत लगे हैं इसमें बहुत सारे, और इस पर इतने सारे पक्षी रहते हैं और बहुत मतलब बोलते रहते हैं वो। और ये है नाशपाती का पेड़, पियर। 2 पेड़ हैं यहाँ पर ऐसे ना। तो ये देखिए, ये मैं आपको दिखाना चाह रही हूँ। ये है मूली। तो मूली को ना निकाला नहीं गया है, उसको वैसे ही रखा है ज़मीन में ही। तो उस पर ना एक इस तरह से एक पौधा उग जाता है, उसमें उस पर ये वाइट कलर के फ्लावर आते हैं और फिर उसमें एक ना बीन्स जैसी एक सब्जी लगती है। ठीक है। और ये है मेथी, जिसने नहीं देखी हो, और ये धनिया है। तो ये सब कुछ ना हमारे खेतों में ही हमें मिल जाता है। ये सरसों है, और जैसे चटनी बनानी होती है या फिर हमें साग बनाना होता है, हम सब कुछ यहीं से ले लेते हैं। ये शहतूत हैं, देखिए आप। अभी ये थोड़े कच्चे थे और कुछ कुछ पक भी गए हैं। अलग अलग वेराइटीज़ हैं मतलब शहतूत की ना। तो यहाँ पर देखें, ये बिल्कुल छोटा सा एक पेड़ है और इस पर देखो कैसे लगी हैं शहतूत। और देखिए, ये है गुड़हल का पौधा, लेकिन ये पौधा नहीं रहा है, ये पेड़ बन चुका है। हम तो गमले में से लगाते हैं ना, तो बड़े खुश हो जाते हैं एक टहनी को देखकर भी, लेकिन यहाँ देखो पूरा पेड़ बना है ये। और ये देखिए, ये फिग जैसा जो आप देख रहे हो ना, बस वैसे ही फिग फैमिली प्लांट है ये। तो इसे जो कहते हैं, चिम्मल कहते हैं हम लोग ना। इसकी सब्जी बनती है, देखो कितनी सारी लगी हैं इसमें। तो इन्हें ना, इसकी एक रेसिपी है, वो मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी। और बहुत गुण और फ़ायदे हैं इसके। ये वाले जो पक्षी हैं ना, इसकी प्रजाति किस किसने देखी है? मुझे लगता है बहुत कम लोगों ने देखी होगी। तो ये देखिए, ये है लेडी बग। लेकिन हिमाचल में ना जो रहते हैं या उत्तराखंड में, उनको पता होगा कि इसके साथ हमारी क्या यादें जुड़ी हैं। इसे हम ना पास फेल वाला एक बट्टू कहते थे। और ये जब उड़ता था ना, तो हम बोलते थे कि हम पास हो गए, जैसे आजकल होते हैं ना। ये तो आजकल जैसे मार्च में हमारा रिज़ल्ट आता था स्कूल का, तो ऐसे ही बच्चे इसको उड़ाते थे। और ये देखिए, ये सारे जो है ना, ये जंगली फूल हैं सारे, लेकिन ये देखने में बहुत सुंदर लगते हैं। ये जो है, ये नींबू का पेड़ है। नींबू कागजी नींबू नहीं, ये खट्टे नींबू होते हैं। ये पहाड़ी नींबू है, साइज़ में थोड़े बड़े होते हैं। इसका अचार भी बनता है, और हम लोग ना इसे ऐसे ही काट कर और इसका चाट बनाकर नमक मिर्च वगैरह डालकर खाते हैं। इसके जो फूल थे ना, ये लगे हुए, जब मैं वीडियो शूट कर रही थी तो इतनी अच्छी खुशबू इनमें से आ रही थी ना। ये देखिए, ये है बांस का पेड़। ठीक है, बांस का पेड़ क्या, ये बहुत सारे बांस है, देखो आप। बहुत बड़ा है ये, बहुत विशाल है ये। और ये जो है ना, ये बरगद का पेड़ है। ठीक है। तो आप में से बहुत लोगों ने देखा होगा, सभी ने देखा होगा मैक्सिमम। तो ये जो है ना, हमारा जो कुल देवता का मंदिर है ना, ये मंदिर में कई वर्षों पुराना पेड़ है ये। तो अब जो लोगों ने पता है क्या किया यहाँ पर, इस तरह से ना, जो इसकी जड़ें नीचे आ रही हैं, उस तरह देखो, उसको सपोर्ट देने के लिए ना उनको नीचे गाड़ा है ज़मीनों में, ताकि उन्हें ऐसी सपोर्ट मिल सके इस पूरे पेड़ को, वो गिरे ना। इसे बचाने के लिए किया गया है ये। और ये देखिए, ये है आम का पेड़, और ये भी बहुत सालों पुराना है और बहुत बड़ा पेड़ है ये। इस तरह के बहुत सारे फूल होते हैं प्रकृति में, गाँव में मतलब। और अगर हम इन्हें गमले में लगा लें ना, तो हमारी तो घर की शोभा ही बढ़ जाती है। और देखो, ये वैसे इन्हें कोई पूछता नहीं है। तो इस तरह से मेरा ये आज का व्लॉग था। आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।